अपने पुराने हेलमेट को फेंकने के बजाय ये 3 गैजेट यूज करके उसे स्मार्ट बना लो। ये ब्लूटूथ हेडसेट जो आपके हेलमेट के अंदर लग जाता है, ऐसे वेल्क्रो को यूज करके कि बटन दबा के आप कॉल उठा सकते हो और गाने सुनने के लिए मस्त है। यहाँ से म्यूजिक कंट्रोल भी हो जाता है। दूसरा ये 100 रुपए का एयरप्लेन लाइट है, हेलमेट पे लगा के एकदम मस्त लुक आएगा। अलग अलग कलर्स मिल जाते हैं और बहुत सारे मोड्स भी दिए हुए हैं। तीसरा ये स्प्रे से गंदे हेलमेट पर स्प्रे करके कुछ मिनट के लिए छोड़ दो, फिर पोंछ लो, एकदम डीप क्लीन कर देगा। और भाई कोई स्मेल भी नहीं आ रही है, बट हम आते रहे उसके लिए